10वीं 12वीं के परीक्षा शुल्क में वृद्धि करने का काम माध्यमिक शिक्षा मंडल द्वारा करा जा रहा है। भाजपा सरकार के इशारों में माध्यमिक शिक्षा मंडल के अधिकारी गरीब बच्चों का अधिकार खाने का काम कर रहे हैं। आज एनएसयूआई माध्यमिक शिक्षा मंडल पहुंच के माध्यमिक शिक्षा मंडल के बोर्ड में कालिक पोतने का काम करी है। मैं चेतावनी देना चाहता हूं इन अधिकारियों को जो कैबिन में बैठे परीक्षा शुल्क बढ़ाने का काम कर रहे हैं और गरीब बच्चों के शिक्षा के अधिकार खाने का काम कर रहे हैं। यदि परीक्षा शुल्क की वृद्धि को रोका नहीं जाता, पुराना परीक्षा शुल्क वापस लागू नहीं किया जाता, तो एनएसयूआई शिक्षा मंत्री के आवास का घेराव करेगी और स्वयं हुए शिक्षा मंत्री को जगाने का काम करेगी।